बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है अल्लाह पाक की रहमत से आप सब हरीस होंगे और अल्लाह ताला आप सबको हरीस रखे, आमीन। वेलकम बैक टू माय चैनल फैशन टिप्स। व्यूअर्स, फैशन टिप्स में मैं आज आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का आज एक मास्क बनाने जा रही हूँ। ये मास्क इतना ज़बरदस्त है कि जब आप इसको पहली बार ही अपनी स्किन के ऊपर लगाएंगे तो आप इसका रिजल्ट देख के हैरान हो जाएंगे कि कितना ही ज़बरदस्त ये मास्क है। ये मास्क ना सिर्फ आपकी स्किन को फेयर और ब्राइट लुक देगा, बल्कि आपकी स्किन के ऊपर से डेड स्किन को रिमूव करके नीचे से नई स्किन को पैदा करेगा। और जब नई स्किन आएगी तो आपकी वो ज़्यादा अच्छी यंग जो स्किन है वो होगी। और साथ साथ आपकी स्किन के ऊपर अगर काले दाग धब्बे हैं तो डेड स्किन उतरने से वो काले दाग धब्बे भी उतर जाएंगे, छाइयों का खात्मा होगा और जुर्मों का भी खात्मा होगा। आज की रेमेडी बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत स्पेशल और बहुत ही खास है। आप इसको देखिएगा और इसको वीक में 1 टाइम लाजमी यूज कीजिएगा। तो मैं आपको बताती हूँ कि मैंने इस मास्क को किस तरीके से बनाना है और इसमें ऐसी क्या क्या चीजें डालनी है जिसकी वजह से ये स्किन है फ्रेश और फेयर लगेगी। साथ साथ मैं आपको बताती जाती हूँ कि अगर आपको ये चीजें नहीं मिलती तो मैं इनके मुतबादल भी आपको कोई ना कोई चीज बता दूंगी कि आपने इसके मुतबादल क्या क्या चीजें यूज करनी है। लेकिन कुछ चीजें जो है वही लेनी होती हैं, बाकी दूसरी मुतबादल भी ले सकते हैं। रेमेडी बनाने के लिए सबसे पहले मुझे चाहिए इधर पपीते के बीज। और ये पपीते के बीज आपको ड्राइड बीज जो हैं आम पंसार शॉप से मिल जाएंगे। आपने इसको लेके इसका पाउडर बना के रख लेना है। पिछले दिनों में भी मैंने एक पपीते के बीज की रेमेडी बनाई थी जो कि स्किन के ऊपर से जुर्म का 100% खात्मा करती है। आप वैसे भी अगर ये वाला पूरा पैक ना भी कभी लगाएं तो कभी कभार ये जो पपीते के बीज का पाउडर है इसको दही में मिक्स करके अपनी स्किन के ऊपर लगा लिया करें ताकि आपकी स्किन फ्रेश रहे और झुर्रियां भी ना आए। लेकिन अगर आपको पपीते के बीज हैं, ड्राइड बीज नहीं मिलते तो जिस भी कंट्री में आप रहते हैं आप वहां से फ्रेश जो बीज है वो ले सकते हैं, उनको भी ग्राइंड कर सकते हैं, उनकी भी पेस्ट बना के डाल सकते हैं। क्वांटिटी मैं बाद में आपको बताती जाऊंगी कि आपने कितनी कितनी डालनी है। और उसके बाद हमें चाहिए इधर बादाम का पाउडर। अगर आपके पास बादाम का पाउडर नहीं है तो आप सिसमी सीड का जो पाउडर है यानी कि सफ़ेद तिल का पाउडर भी ले सकते हैं। तो आप इनमें से कुछ भी ले लें, सफ़ेद तिल का पाउडर ले लें या फिर बादाम का पाउडर ले लें। उसके साथ साथ हमें चाहिए राइस फ्लोर यानी कि चावल का आटा, ये आपने लेना है। ये तो हर घर में मौजूद होता है और ये आपको इजीली मिल भी जाता है। और साथ में लेना है गुड़। और व्यूअर्स इधर याद रहे गुड़ जो है इसमें ग्लाइकोलिक एसिड पाया जाता है जो कि स्किन के ऊपर पीलिंग का काम करता है। गुड़ के मैंने पहले भी बहुत जबरदस्त पैक बनाए हैं। गुड़ जो है बहुत ही जबरदस्त है। तो आप इसका वैसे भी अगर कभी एक सिंगल चीज का जो पैक है गुड़ का बना के कभी कभी स्किन के ऊपर लगा लेंगे तो आपकी स्किन के ऊपर पीलिंग का काम करेगा और आपकी स्किन के ऊपर बहुत अच्छा असर करेगा। इसके साथ साथ हमें चाहिए 1 अंडे की जर्दी लेनी। हमने जब पैक बनाना है तो इसकी स्मेल बिल्कुल भी बीच में नहीं आएगी। लेकिन अगर आप अंडे की जर्दी नहीं लेना चाहती तो आप इधर फ्रेश एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं। और थोड़ा सा पानी ले लें। तो सबसे पहले आपने एक बाउल को चूल्हे के ऊपर रखना है और थोड़ा सा इसके अंदर पानी डालना है। पानी डाल के जब पानी गर्म हो जाए तो जो गुड़ है उसको या तो फिर आप गुड़ को अच्छे तरीके से पाउडर बना के इसमें डाल लें ताकि ये अच्छे तरीके से जल्दी से इसके अंदर मिक्स हो जाए। तो या फिर ऐसे ही डाल के इसको अच्छे तरीके से मिक्स करें ताकि जितना भी गुड़ का असर है सारा पानी के अंदर आ जाए। जब गुड़ अच्छे तरीके से पानी में मिक्स हो जाए तो आपने इसको फ्लेम से उतार के इसको ठंडा कर लेना है। और ठंडा करने के साथ आपने इसको भी ले लेना है। अब मैं तैयारी शुरू करती हूँ कि हमने इस पैक की तैयारी किस तरीके से करनी है। आपने अंडे की जर्दी को फेंट लेना है और उसके बीच में आपने गुड़ का जो मटेरियल होगा, सिरप होगा, वो इसके अंदर डाल लेना है। राइस फ्लोर चावलों का आटा 1 टीस्पून, बादाम का पाउडर 1 टीस्पून, ½ टीस्पून, लेकिन अगर आप फ्रेश ले रहे हैं तो फिर उसकी पेस्ट जो है 1 टीस्पून डाल सकते। अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लें, इतना मिक्स करें कि ये यकजान हो जाए। लेकिन अगर ये पेस्ट थोड़ी सी थिक हो जाती है तो आप इसके अंदर जो गुड़ का पानी है और भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा इसके अंदर मैं और डाल के इसको मिक्स करके इसको थोड़ी सी पतली फॉर्म में ले आऊंगी
ताकि ये लगने में भी इजी हो जाए। मिक्स करने के बाद आपने इसको अपने हाथों के ऊपर, मुंह के ऊपर या गर्दन के ऊपर, जिधर भी आपकी झुर्रियाँ हैं या आपकी फाइन लाइंस हैं, काले स्याह दाग धब्बे हैं, तो आपने इस मास्क को अपनी स्किन के ऊपर अप्लाई कर लेना है। 15 से 20 मिनट तक आपने इसको अप्लाई करके रखना है और 15 से 20 मिनट तक जब गुजर जाएंगे तो आपने फिर हल्का हल्का इसको मसाज करना है। अगर ये 15 से 20 मिनट में ड्राई हो जाता है तो थोड़ा सा पानी लगा के इसको मसाज कर लें, लेकिन अगर ड्राई नहीं होता तो इसी तरीके से आप इसको हल्का सा मसाज कर लें। लगाने के 15 से 20 मिनट बाद मसाज कर लें। मसाज करने के बाद आप इसको फिर दोबारा 10 मिनट के लिए रखें और फिर बाद में आप इसको नॉर्मल पानी के साथ धो लें। देखिए व्यूअर्स, कितना ही ज़बरदस्त किस्म का रिजल्ट जो है हाथों के ऊपर आया है। ये मेरे मॉडल का हाथ है, ये मेरा हाथ नहीं है, तो लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त जो रिजल्ट है हाथों के ऊपर आया है। व्यूअर्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जिन्होंने ऑलरेडी सब्सक्राइब किया उनका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।